एक दिन कबूतर को अचानक पेट दर्द होता है और वो सड़क पर ही अंडे दे देती है। फिर दाना चुगने चली जाती है। इतने में वहां एक हाथी आता है जिसे अंडों का पता नहीं होता और वो उन पर पैर रख देता है। अंडे टूट जाते हैं। हाथी दुखी हो जाता है और वहीं रुक जाता है। कबूतर लौटती है और फूटे अंडे देखकर रोने लगती है। तभी हाथी को पेट दर्द होता है और उसे एक छोटा सा बच्चा होता है।